क्या आपने कभी सोचा हमें ऐसे हिचकी क्यों आती है और कभी कभार आती है तो जाने का मन ही नहीं करता? तो ऐसा क्यों? तो सुनो, हमारे लंग्स के नीचे एक डायफ्राम नाम की एक मसल होती है। अब जब हम सांस लेते हैं तब ये डायफ्राम ऊपर नीचे होता रहता है ताकि लंग्स को जगह मिल सके हवा को अंदर भरने में। पर जब हम बहुत सारे खाना एक साथ खाते हैं तब हमारा पेट फूल जाती है, जिससे डायफ्राम को जगह ही नहीं मिलता ऊपर नीचे होने की। इसी वजह से डायफ्राम अजीब तरीके से काम करने लगता है, जिससे लंग्स भी अच्छे तरीके से काम नहीं कर पाते। इसी वजह से गले में मौजूद एक मसल जो सांस को अंदर बाहर करती है उसकी भी बैंड बज जाती है, मतलब ज्यादा काम करने पड़ते हैं, जिससे हमें ऐसे आवाज निकलते हैं और उसको हिचकी बोलते हैं। और एक बात, हिचकी को रोकना प्रैक्टिकली पॉसिबल ही नहीं है, हिचकी अपने आप ही गायब हो जाएगी।